किन खटारा बसों में सफर करके मेरी तो जान निकलती है, जाने कब क्या हो जाए। अच्छा काजल, मैं बच्चों को स्कूल पहुंचाकर ऑफिस चला जाऊंगा, तुम सब्जी वगैरह खरीद कर बस में घर चली जाना। घर चली जाना काफी है, बस में चले जाना कहने की कोई जरूरत नहीं। अरे 7 साल हो गए हमारी शादी को, कभी कार में बैठी हूँ क्या? सुनो, काम में उलझकर खाना खाना भूलना मत, और तुम लोग भी अपना टिफिन बॉक्स पूरा खाली करना, कुछ छोड़ना नहीं। हो अच्छा माँ। अरे कितनी बार समझाया, मम्मी पुकारा करो मम्मी। हाई सोसाइटी में कोई भी माँ नहीं पुकारता। हाँ अच्छा मम्मी, बाय बाय मम्मी। बाय बाय। सुनो, क्या कहने वाली तुम्हें? वही तो, बस में ही जाऊंगी, बस में नहीं तो क्या हवाई जहाज में जाऊंगी।